रणबीर कपूर फिर भड़के मीडिया पर, छीना मोबाइल फोन, रणबीर की मीडिया से बदसलूकी। हेलो एंड वेलकम, मैं हूं सागरिका एंड यू आर वाचिंग प्लैनेट बॉलीवुड, एक ऐसा शो जहां बॉलीवुड की हर गॉसिप को हम करते हैं टर्न ऑन। So fasten your seatbelts and get ready to witness Bollywood's biggest updates. तो चलिए देखते हैं आज के शो में क्या है खास। रणबीर कपूर ने क्यों छीना एक फोटोग्राफर का फोन? किस पर पड़ रहे हैं रणबीर कटरीना के ब्रेकअप के साइड इफेक्ट्स? मीडिया के हर सवाल का जवाब देंगी मलाइका। करण और बिपाशा को है कहां जाने की जल्दी। लेकिन शो की शुरुआत आज की सबसे बड़ी न्यूज के साथ। कटरीना से ब्रेकअप के बाद रणबीर कपूर का पारा रहने लगा है हाई। रिसेंटली गुस्से में रणबीर ने क्यों छीना एक फोटोग्राफर का फोन? फाइंड दैट आउट इन अ टॉप स्टोरी। रणबीर कपूर को आया फिर गुस्सा। एक बार फिर मीडिया पर भड़के रणबीर। एक बार फिर पैपराज़ी पर निकला रणबीर का गुस्सा। रणबीर का ये दबंगपना इस बार दिखा एक फोटोग्राफर पर। चलिए अब आपको बताते हैं कि कैसे एक फोटो जर्नलिस्ट पर रणबीर ने दिखाया अपना दबंगपन। जूम पहले ही आपको सूत्रों के हवाले से खबर दे चुका है कि कैसे आजकल रणबीर की लाइफ में हो गई है एक मिस्ट्री गर्ल की एंट्री, और इस मिस्ट्री गर्ल के साथ काफी वक्त बिता रहे हैं रणबीर, पर अभी तक किसी को भी इसकी भनक तक नहीं लग पाई है कि कौन है रणबीर की ये मिस्ट्री गर्ल। खबर है कि इस मिस्ट्री गर्ल से मिलने जाते वक्त एक फोटो जर्नलिस्ट ने किया रणबीर को फॉलो, पर जैसे ही रणबीर को पता चला कि एक फोटोग्राफर कर रहा है उन्हें फॉलो, बस फिर क्या था, रणबीर का गुस्सा पहुंच गया 7वें आसमान पर। रणबीर ने न सिर्फ फोटोग्राफर को जमकर खरी खोटी सुनाई, बल्कि उसका सेलफोन भी छीन लिया। खबर तो ये भी है कि रणबीर ने फोन उस फोटोग्राफर को लौटाया भी नहीं और ले गए अपने साथ। अब रणबीर को ये कौन समझाए कि इस तरह यूं बार बार पैपराज़ी पर गुस्सा निकालना अच्छी बात नहीं है। इससे आपकी ही इमेज पर पड़ेगा गलत इफेक्ट। फॉर प्रेरणा श्रीवास्तव, जूम, मुंबई। रिसेंटली जूम ने एक्सक्लूसिवली स्पॉट किया करण और बिपाशा को। बॉलीवुड का ये न्यूली वेड कपल दिखा हमें बहुत जल्दबाजी में। आखिर कहां जाने की थी करण और बिपाशा को जल्दबाजी? देखिए हमारी अगली स्टोरी में। Sorry, we're getting late. We're going straight to the airport. कहां जाने की है बिपाशा और करण को ये जल्दबाजी? See you guys. Thank you. See ya. आखिर क्यों इतनी जल्दी में है बॉलीवुड का ये न्यूली वेड कपल? Sorry, we're getting late. We're going straight to the airport. तो ये जल्दी है हनीमून पर जाने की। ये जल्दबाजी है जल्द से जल्द एयरपोर्ट पहुंचने की। बिपाशा बासु और करण सिंह ग्रोवर रवाना हो चुके हैं अपने हनीमून के लिए। लेकिन हनीमून पर जाने से ठीक पहले करण ने एक्सक्लूसिवली जूम पर डिस्क्लोज किया अपने हनीमून डेस्टिनेशन को। Sorry, we're getting late. We're going straight to the airport. So we're just we're going to Maldives. See you guys. Thank you. See ya. Thank you for all your wishes. Thank you. जी हाँ, करण और बिपाशा जा रहे हैं इंडिया से दूर मालदीव्स, एक दूसरे के साथ लाइफ की गोल्डन मोमेंट्स शेयर करने। ऐसे में जूम भी करण और बिपाशा को ढेर सारी हनीमून विशेस देता है। प्रेरणा श्रीवास्तव के साथ संदेश अगाटे, जूम, मुंबई।
रिसेंटली जूम ने एक्सक्लूसिवली स्पॉट किया शाहिद कपूर और मीरा राजपूत को, जहां मीरा प्राउडली फ्लॉन्ट करती दिखी अपना बेबी बम्प। चेक इट आउट। Planet Bollywood. शाहिद कपूर बनने वाले हैं पापा। रिसेंटली शाहिद और मीरा को स्पॉट किया गया मुंबई एयरपोर्ट पर, जहां अपने हबी के हाथ में हाथ डाले मीरा प्राउडली फ्लॉन्ट करती दिखी अपना बेबी बम्प। अब बहुत जल्द शाहिद कपूर बनने वाले हैं पापा। वैसे अपनी अपकमिंग फिल्म उड़ता पंजाब के लॉन्च पर शाहिद कपूर पहले ही अपनी लाइफ की इस सबसे बड़ी गुड न्यूज को सबके साथ शेयर कर चुके हैं। हाँ, मैं बाप बनने वाला हूँ। शाहिद के इस गुड न्यूज को पब्लिक करने से पहले तक मीरा शटरबग्स के आगे यूं कंफर्टेबल नहीं थी, लेकिन अब जिस तरह मीरा प्राउडली अपना बेबी बम्प फ्लॉन्ट कर रही हैं, उससे देखकर तो यही लगता है वो भी शाहिद की तरह मीडिया को हैंडल करना सीख गई हैं। ज़ूम भी मीरा और शाहिद को उनकी लाइफ की सबसे बड़ी खुशी के लिए गुड विशेस देता है। फॉर अभिषेक सिंह, ज़ूम, मुंबई। रणबीर कपूर और कटरीना कैफ के ब्रेकअप के साइड इफेक्ट्स अब फिल्म जग्गा जासूस के मेकर्स पर पड़ रहे हैं, जिसकी वजह है इनका टॉकिंग टर्म्स में ना होना। आखिर क्या है ये पूरी खबर, आइए देखते हैं। Planet Bollywood. रणबीर कपूर कटरीना की इसी जबरदस्त केमिस्ट्री को कैमरे में कैप्चर करना चाहते हैं अनुराग बासु। इसी प्यार, इसी लगाव और इसी दोस्ती को अनुराग करना चाहते हैं अपनी फिल्म जग्गा जासूस में शामिल। लेकिन अनुराग बासु का ये सपना रह गया है अधूरा, क्योंकि रणबीर कैट ने ब्रेकअप के कई महीनों बाद भी जारी रखी है एक दूसरे से बात न करने की पॉलिसी। जी हाँ, इन दोनों के दिल में ब्रेकअप का दर्द इस कदर जगह कर गया है कि फिल्म के सेट पर ये दोनों एक दूसरे से बात करने के लिए नहीं हैं तैयार। सोर्सेस की माने तो रिसेंटली फिल्म जग्गा जासूस के एक सॉन्ग सीक्वेंस के लिए रणबीर कटरीना को एक साथ रिहर्सल्स करना था, लेकिन इन दोनों ने ही साथ में रिहर्सल्स करने से इनकार कर दिया। ज़ूम को एक्सक्लूसिव सोर्सेस से मिली इंफॉर्मेशन के मुताबिक रणबीर और कटरीना ने अलग अलग अपने सॉन्ग की रिहर्सल्स की, जिसे लेकर फिल्म के डायरेक्टर अनुराग बासु खुश तो नहीं थे, मगर उनके पास रणबीर कटरीना की इस बात को मानने के अलावा और कोई चारा नहीं था। साफ है रणबीर कटरीना की ये लव स्टोरी उस बिटर मोड़ पर पहुंच चुकी है कि इन दोनों को एक दूसरे की शक्ल देखना भी गवारा नहीं। ऐसे में अब यही कहा जा सकता है कि इन दोनों को अपने हाल पर छोड़ देना चाहिए। फॉर अभिषेक सिंह, ज़ूम, मुंबई। अरबाज खान से अलग होने के बाद मलाइका को लेकर कई न्यूज मीडिया में आई, लेकिन हर खबर पर मलाइका रही चुप। बट अब मलाइका ने फैसला किया है कि वो मीडिया के हर सवाल का जवाब देंगी। चेक इट आउट। Planet Bollywood. मलाइका अब करेंगी खुले में मटर गश्ती। अब किसी से नहीं डरेंगी मलाइका। अब तक जिन सवालों से मलाइका भागती थीं, अब तक जो सवाल मलाइका को दर्द देते थे, अब उन्हीं सवालों पर नहीं फर्क पड़ता मलाइका को। दरअसल हाल ही में मलाइका और अर्जुन की मुलाकात के बारे में काफी कुछ लिखा गया है और इन खबरों से मलाइका मीडिया पर काफी नाराज भी हुई हैं। सूत्रों का कहना है कि मलाइका ने अब ठान लिया है, मीडिया को जो भी उनके बारे में लिखना है वो लिखें, अब नहीं करेंगी वो इसकी परवाह। अब खुलकर जिएंगी मलाइका अपनी जिंदगी। अब तक तो मलाइका अपनी पर्सनल जिंदगी से जुड़े सवालों से भागती नजर आई थीं।
अब देखना ये है कि इस खबर के बाद जब भी मलाइका का मीडिया से सामना होता है तो वो कैसे देती हैं अपनी पर्सनल लाइफ से जुड़े सवालों पर जवाब। फॉर ज्योति सिंह, ज़ूम, मुंबई। विराट कोहली और अनुष्का शर्मा का हो गया है पैचअप और अब इसी पैचअप की वजह से अनुष्का करवा रही है अपनी टीम को घंटों इंतजार। कैसे, जानने के लिए देखिए हमारी नेक्स्ट स्टोरी। Planet Bollywood. विराट की बातों में खो गई हैं अनुष्का। विराट की बातों में अपना काम भूली अनुष्का। विराट के लिए फिर से धड़का है अनुष्का का दिल। दरअसल अनुष्का आजकल विराट से फिर से करने लगी हैं बातें और कई बार वो बातों में इतना खो जाती हैं कि भूल ही जाती हैं कि कोई और भी इनका इंतजार कर रहा है। दरअसल जहां पिछले कुछ महीनों में ऐसी खबरें थी कि विराट अनुष्का अलग हो गए हैं, वहीं अब लग रहा है कि जैसे इन दोनों ने एक दूसरे को बस थोड़ा मी टाइम दिया था और ये अब साथ हैं, क्योंकि खबरें हैं कि ये लोग अब फिर से प्यार में खो रहे हैं, दिल धड़क रहे हैं और बेधड़क हो रही हैं बातें। ज़ूम को सोर्सेस से पता चला है कि अनुष्का इन दिनों जहां अपनी ही प्रोडक्शन फिल्लौरी की शूटिंग कर रही हैं, वहां उन्होंने अपनी यूनिट को पूरे 2 घंटों तक इंतजार करवाया। मेकअप रूम में खुद को कर लिया बंद और करती रही बातें और इतनी बातें की कि बाकी कास्ट क्रू यूनिट पूरे 2 घंटे के लिए अटक गई और बस करती रही मैडम का वेट। अब हमें तो इस खबर पर यकीन हो भी रहा है, क्योंकि पिछले कुछ दिनों में ऐसा कई बार हुआ है जब इन्होंने ये प्रूव किया है कि इनकी दोस्ती फिर से बढ़ रही है। पहले इन दोनों का बांद्रा का एक क्लब में साथ में डिनर, फिर विराट का अनुष्का को ट्रोल करने पर लोगों को करारा जवाब और फिर रिसेंटली विराट का अनुष्का को सोशल मीडिया पर फिर से फॉलो करना। जब इतना कुछ हो रहा है तो कहीं न कहीं इन दोनों की गाड़ी फिर से पटरी पर आ गई है, ऐसा लग रहा है। अनुष्का, वी मस्ट से वी आर हैप्पी फॉर यू, पर अपनी बातों के लिए पूरी यूनिट को वेट करवाना। फॉर प्रेरणा श्रीवास्तव, ज़ूम, मुंबई। प्लैनेट बॉलीवुड में फिलहाल वक्त है एक छोटी सी ब्रेक का, लेकिन आप कहीं मत जाइए क्योंकि ब्रेक के बाद आपको दिखाएंगे ऋतिक ने किसको दी है स्ट्रिक्ट वार्निंग। Planet Bollywood. वेलकम बैक टू प्लैनेट बॉलीवुड। ऋतिक रोशन ने किसी को दे दी है स्ट्रिक्ट वार्निंग। ऋतिक ने अपनी वार्निंग में साफ कर दिया है कि उनसे जुड़ी कोई भी न्यूज लीक नहीं होनी चाहिए। वेल, कौन है वो जिसके लिए है ये स्ट्रिक्ट वार्निंग, देखिए हमारे इस खास रिपोर्ट में। Planet Bollywood. ऋतिक रोशन की यही है गुजारिश, उन्हें छोड़ दिया जाए अकेला। जी हाँ, ज़ूम को एक्सक्लूसिव सोर्सेज से इंफॉर्मेशन मिली है कि ऋतिक रोशन कंगना के साथ लीगल बैटल के बाद मीडिया के सामने नहीं आना चाहते। ऋतिक नहीं चाहते उनकी कोई भी पिक्चर या वीडियो किसी भी तरह से मीडिया में आए। वो दुनिया की नजरों से कुछ समय के लिए बिल्कुल दूर रहना चाहते हैं। ऐसे में अब कहा जा रहा है कि फिल्म काबिल की शूटिंग के सेट पर ऋतिक रोशन ने अपने पूरे क्रू को साफ साफ इंस्ट्रक्शंस दे दिए हैं कि कोई भी उनकी पिक्चर क्लिक ना करे। यही नहीं, कहा जा रहा है कि फिल्म काबिल के सेट पर ऋतिक ने काफी ज्यादा सिक्योरिटी बढ़ा दी है ताकि कोई भी अनवांटेड शख्स फिल्म के सेट के आसपास ना पहुंचे। साफ है, ऋतिक रोशन फिलहाल किसी भी तरह की लाइमलाइट से दूर रहना चाहते हैं। ऐसे में उन्होंने कुछ समय के लिए खुद को दुनिया से आइसोलेट करने का फैसला कर लिया है।
प्रभज्योति सिंह, जूम, मुंबई। और इसी के साथ वक्त हो गया है आज की स्पेशल स्टोरी देखने का। Planet Bollywood. It's none of my business to be judging anyone, but I will say this, that I have the greatest admiration for Kangana because she's standing up for herself. I think that is very creditable because as women, I think we find it very easy to stand up for other people, for our family members, for our children, for our husbands, for our parents, but we rarely stand up for ourselves, and she's standing up for herself. So kudos to her and more power to her for that. कंगना के सपोर्ट में आया विद्या का ये बयां उनके लिए बन गया है बड़ी मुसीबत। विद्या का पब्लिक प्लेटफॉर्म पर आया ये बयां उनकी पर्सनल लाइफ में खड़ी कर सकता है बड़ी प्रॉब्लम। I have the greatest admiration for Kangana because she's standing up for herself. जी हां, रिसेंटली फिल्म 3 के ट्रेलर लॉन्च पर आई विद्या बालन ने ओपनली ऋतिक कंगना लीगल बैटल में कंगना रनौत को सपोर्ट किया था। और अब जूम को सोर्सेज से खबर मिली है कि विद्या के इस स्टेटमेंट की वजह से उनके हस्बैंड सिद्धार्थ रॉय कपूर हो गए हैं नाराज। जी हां, सिद्धार्थ विद्या के पब्लिक प्लेटफॉर्म पर दिए गए इस स्टेटमेंट से बिल्कुल खुश नहीं हैं। सिड को लग रहा है कि विद्या के इस स्टेटमेंट की वजह से रोशन फैमिली उनसे हो सकती है नाराज। बॉलीवुड के ज्यादातर सेलिब्रिटीज ने अब तक ऋतिक कंगना लीगल बैटल पर डिप्लोमेटिक स्टैंड बना रखा है। किसी के बगल में बैठ करके जो उनका व्यवहार है या उनके साथ जो बीत रही है उसके बारे में जो बगल में बैठा है उसको कैसे ज्ञान हो सकता है? जी, हम तो यही चाहेंगे कि सब कुछ खत्म हो जाए, अच्छी तरह सब ठीक हो जाए, and that is what the whole thing is. ऐसे में विद्या का कंगना के सपोर्ट में आया ये बोल्ड बयां उनके हस्बैंड सिद्धार्थ रॉय कपूर को रिपोर्टेडली नहीं आया है पसंद। ब्यूरो रिपोर्ट, जूम, मुंबई। प्लैनेट बॉलीवुड में अब वक्त है एक छोटी सी ब्रेक का, लेकिन आप कहीं मत जाइए क्योंकि ब्रेक के बाद भी बाकी है बहुत कुछ खास। सो स्टे विद अस। Planet Bollywood. आज तक आपने अनुष्का का हॉट अवतार देखा होगा, लेकिन अब जो अनुष्का का नया अवतार हम दिखाने जा रहे हैं वो अब से पहले किसी ने नहीं देखा होगा, तो देखिए। Well, with this, it's a wrap on the show. But we'll be back tomorrow with more gossip, scoop, and news from Bollywood. Till then, keep watching Zoom. Turn on.